दुनिया के कुछ ऐसे अनोखे पक्षी जो आप पहली बार देखोगे। नंबर 1 ये देखो ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में पाए जाने वाला ये पक्षी दुनिया के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक है, क्योंकि इसकी खूबसूरती इसके सर पर जमे सींग और गर्दन में फंसे रेशमी रुमाल की वजह से बढ़ जाती है। नंबर 2 ये देखो इस चिड़िया को जरा ध्यान से देखना, क्योंकि ये दुनिया की इकलौती ऐसी चिड़िया है जो अपने बच्चों को हमेशा अपने साथ लेकर घूमती है, और जैसे ही कहीं खाने का जुगाड़ मिलता है तो ये तुरंत अपने बच्चों को बाहर निकाल देती है। नंबर 3 ये देखो उल्लू दुनिया का इकलौता ऐसा पक्षी है जो अपनी गर्दन को 370 डिग्री तक बड़ी आसानी से घुमा सकता है। और देखो एक ऐसी चिड़िया तो मैं भी डिजर्व करता हूँ जो कहीं से भी पैसे चुरा कर लाए और मेरी तिजोरी भरती रहे। वैसे चिड़िया के इस काम के लिए एक लाइक तो बनता है।